ले जा रहा था अपने घर पे। तो भाई हमारा ट्रैक्टर बाहर निकल चुका है और हम जाने वाले हैं घर। स्वागत है भाई सभी भाइयों का हमारे एक और नई वीडियो में। तो आज हमें जाते थे विनगर डीजल डलवाने के लिए अपने ट्रैक्टर में, क्यों हमें आ जाना था, अपनी लहसुन की कटाई हो रही है इसलिए ये आ जाते हैं। हमारे इरफान भाई ट्रैक्टर लेके हमें ले जाना था अपना ट्रैक्टर घर पे, और बहुत जल्दी से जल्दी, क्योंकि आ जाने वाला था पानी बहुत तेज़, क्योंकि तारीख बता रहा था आज पानी आने की, इसलिए हमने जल्दी जल्दी जाते हैं घर पे खाली करने के लिए। और हम दोनों भाई मिल के ट्रैक्टर घर पे ले जाते हैं। ये हमारा खेत वहाँ पे है सामने, और ये हमारा इरफान भाई निकलेगा यहाँ से ट्रैक्टर। तो देख सकते हो भाई हमारा ट्रैक्टर बिना रुके ये घाटी चढ़ने वाला है। तो हमारा इरफान भाई देखिए बिना कुछ डरे इस ट्रैक्टर को यहाँ से निकालता है बहुत। तो भाई हमारा ट्रैक्टर बाहर निकल चुका है, अब हम जाने वाले हैं घर पे। बस इसी बात का डर था, इसलिए मैं यहाँ पे गाड़ी लेके रुका था, क्योंकि हमारे इरफान भाई को कुछ चलाना थोड़ा सा कम आता है, इसलिए हम जल्दी जल्दी जाते हैं घर पे, और हमें जल्दी भी थी इसलिए। दिक्कत है गाड़ी लाता दिया नहीं।